डॉक्टर साहब, मुझे सर्दियों में खांसी लग जाती है। हर तरह का सिरप इस्तेमाल किया लेकिन ख़त्म नहीं होती। सर्दियों की जो खांसी है ना, उसके लिए सिरप की बजाय अगर आप अदरक, लहसुन, दालचीनी, अदरक, लहसुन, दालचीनी और इसमें गुड़ मिला लो, इसका कावा बनाओ। 1 इंच का टुकड़ा अदरक का लो, 3 तुरियां लहसुन की लो और 3 स्टिक जो 3 इंच की वो दालचीनी की लो और हस्बे जायका उसमें गुड़ मिलाओ। 2 कप पानी को इतना पकाओ कि वो 1 कप रह जाए। ये कावा पियो, ये खांसी का बेहतरीन इलाज है। अगर इससे फ़र्क नहीं पड़ता तो सिर्फ अदरक का रस निकालो, अदरक का रस निकालो। बल्कि मैं सर्दियों की खांसी का एक बेहतरीन नुस्खा आपको और बताता हूँ। 5 बादाम लो, 3 खजूरें लो, खुश्क खजूरें लेनी जिसको छुआरे कहते हैं, 3 छुआरे लो। इनको ग्राइंड कर लो, इनको अच्छी तरह ग्राइंड कर लो और इसमें आप 3 चम्मच अदरक का रस मिला दो और इसमें आप 1.5 कप बल्कि 2 कप पानी मिला दो। मिट्टी के बर्तन में इसको अच्छी तरह पकाओ, अच्छी तरह पकाओ, इतना पकाओ कि 2 कप 1 कप रह जाए। मेरे मोहतरम भाइयों, ये दवाई तैयार हो गई। बादाम है, छुआरे हैं और हाँ, इसमें आधी चम्मच हल्दी भी मिला लो, आधी चाय की चम्मच हल्दी भी मिला लो। हल्दी है और इसके साथ अदरक का रस है और 5वीं चीज़ पानी है। मेरे मोहतरम भाइयों, जो लोग कहते हैं ना खांसी ठीक नहीं होती, चाहे खुश्क खांसी है, चाहे बलगमी खांसी है, चाहे मौसमी खांसी है, चाहे बगैर मौसमी खांसी है, ये खांसी का वल्लाह बेहतरीन तोहफा है।